नमन सभी को ओम। मैं डॉक्टर योगाचार्य अशोक राणा मेडिसिनल आज़ादी चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। तो आज हम करेंगे सूर्य भेदी प्राणायाम। सूर्य भेदी प्राणायाम मतलब शरीर में गर्मी को पैदा करता है। लो ब्लड प्रेशर है जिनका, लो ब्लड प्रेशर को नॉर्मल करता है। कोलेस्ट्रॉल जिनका ज़्यादा रहता है, कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। मोटापा कम करने में बहुत ज़्यादा सहयोगी है। मोटापा बहुत जल्दी कम होता है। हमारे शरीर का मेटाबॉलिज्म बढ़ता है। मेटाबॉलिज्म बढ़ेगा तो मोटापा ऑटोमेटिकली कम होगा। और लाल रक्त कणों को बढ़ाता है। कफ संबंधी सभी रोगों को ठीक करता है। सर्दी, जुकाम, नज़ला, साइनस, ब्रोंकाइटिस, अस्थमा आदि ऐसे कफ के सब रोगों में लाभकारी है सूर्यवेदी प्राणायाम। और वात के भी सभी रोगों में लाभ देता है, क्योंकि शरीर के अंदर हीट बढ़ती है तो वात के रोग भी अपने आप ठीक होने लग जाते हैं। सूर्यभेदी प्राणायाम को करते कैसे हैं? तो किसी भी आसन में, सुखासन, सिद्धासन, पद्मासन, अर्ध पद्मासन, किसी भी आसन में बैठ जाएं। नहीं बैठ सकते तो कुर्सी वगैरह पर बैठ जाएं, सोफे पर बैठ जाएं, कहीं पर भी बैठ जाएं। आप कमर सीधी रखें। दाहिने हाथ के अंगूठे और बीच वाली दोनों उंगलियों, इनका इस्तेमाल करना है। तीनों उंगलियां शुद्ध होती हैं, इन तीनों से इस्तेमाल करना है। आप देखते हैं हवन वगैरह भी कराते हैं तो इन तीनों उंगलियों से ही हवन करवाते हैं, तो इनको शुद्ध माना जाता है। तो दाहिने हाथ की बीच वाली दोनों उंगलियों से बाईं नासिका को बंद करें। बाईं नासिका को बंद करके दाईं से सांस को अंदर भर लेना है। साहित्य से पूरा अंदर भरें। अंगूठे से दाईं नासिका को बंद करके बाईं से सांस को छोड़ दें। जितना सहजता से लिया उतना सहजता से ही छोड़ दें। इसमें वापस नहीं भरना हमने। फिर इसको बाईं नासिका को बंद करके दाईं से सांस को भर लेना है। दाईं को बंद करके बाईं से छोड़ देना। तो दाईं से लेना, बाईं से छोड़ देना। सहज रहते करना है, कोई टेंशन नहीं लेनी, तनाव नहीं लेना। आंखें बंद हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं भी बंद है खुली आंखें रख के भी कर सकते हैं। तो दाएं से लिया, बाएं से छोड़ दिया, दाएं से लिया, बाएं से छोड़ दिया। तो इस प्रकार इसको 5-10 बार सुबह कर लिया, 5-10 बार शाम को कर लिया, तो जो जो रोग आपको बताएं उन सभी रोगों से आपको लाभ मिलेगा और स्वस्थ निरोगी रहेंगे। तो इस प्रकार जो इन्फॉर्मेशन आपने खुद गैदर की, दूसरों को बांटें, वीडियो को आगे शेयर करें, लाइक करें। आपका एक लाइक हमें बहुत मोटिवेशन देता है, ताकि हम और भी आगे वीडियोज़ बनाकर लोगों को स्वस्थ निरोगी बनाने में अपना योगदान देते रहें। तो धन्यवाद।